ट्रैक्टर देखा है कितना बड़ा, धड़ाम से नीचे गिर जाओगी। नहीं बैठोगे ट्रैक्टर पे, चलो। मम्मा प्लीज। हमारे ट्रैक्टर से नीचे गिर जाओगी। मम्मी बैठने दो ना। ठीक है, बैठो जाओ। मम्मा मैं बैठ ही नहीं पा रही। लाओ मैं बिठा दूं। गिरना नहीं है मायरा। मम्मा मैं नहीं गिरूंगी, आप जाओ यहाँ से। अगर गिरोगी तो मारूंगी। जा रही हूँ मैं। ये कितना मजा आ रहा है, मुझे और भी चिल्लाती हूँ। अमायरा, अमायरा, गिर गई तू अमायरा। आ जाओ। मैंने कहा था ना गिर जाओगी, बोला था ना। सॉरी मम्मा। पर अब नहीं चढ़ोगी तुम ट्रैक्टर पे, समझी? चलो अब यहाँ से।